अस्सलामुअलैकुम। जिन लोगों को सर्दियां जैसे ही स्टार्ट होती हैं उसकी वजह से अस्थमाए का मसला आता है या खांसी बहुत ज्यादा आती है या इसके अलावा जो है उनको सांस लेने में दुश्वारी आती है, तो उन्होंने करना क्या है, एक बड़ी नायाब रेमेडी आपको बता रहा हूँ। उन्होंने करना क्या है कि 1 चम्मच शहद लें, शहद के अंदर 1 चुटकी काला नमक डालें और एक जो है काली मिर्च वो डाल के वो इस्तेमाल करें, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल जो ये मसला मसाइल है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और छोटों बच्चों के लिए ये है कि इसी तरह मिक्स करके जो चम्मच है उसका चौथा हिस्सा उनको दे, तो इंशाअल्लाह मामला जो है बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। दुआ में याद रखेगा। अस्सलाम वालेकुम।